माय चैनल कॉमर्स ग्रुप। आज मैं जो इन्फॉर्मेशन लेके आई हूँ वो है रिलेटेड टू एडमिट कार्ड, जो कि हमारा टाइपिंग टेस्ट का एडमिट कार्ड आना था वो हमारा आ चुका है। आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें आशुलिपिक का भी एडमिट कार्ड आ चुका है, जिसका टंकण परीक्षा होनी है, आशुलेखन परीक्षा होनी है, उसका भी हमारा एडमिट कार्ड आ चुका है। ये दोनों 16, 17 और 18 अगस्त को होनी है टाइपिंग टेस्ट। तो ये एडमिट कार्ड आप लिंक में जाके इसको डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे दोनों आ चुके हैं। पदनाम आशुलिपिक व्यक्तिक सहायक की टंकण परीक्षा हेतु यहाँ पे क्लिक करें, और अगर आपका लेखा लिपिक है तो यहाँ पे क्लिक करें। ठीक है, तो इसमें आपको कैंडिडेट्स का नाम और फादर्स नेम टाइप करना है और सबमिट कर देना है, तो आपका ये डाउनलोड हो जाएगा। तो यही मैंने आज आपको इन्फॉर्मेशन देनी थी कि आपका एडमिट कार्ड आ चुका है, आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर आपको लिंक से, मैं आपको इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दूंगी, अगर आपको लिंक से जाना है तो आप उससे भी डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, तो आज मैंने आपको यही इन्फॉर्मेशन देनी थी। अगर आपको मेरा चैनल पसंद आता है, फॉर मोर अपडेट्स प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। ठीक है, थैंक यू।